हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो स्कूल से वापसी पर हमें भूख लग गई थी, तो हम लोग वहाँ से ही सी मॉल चले गए। वहाँ पर हम लोग पहले ग्रिल एंड थ्रिल पर गए, लेकिन उस टाइम वहाँ पर कुछ मज़े का अवेलेबल नहीं था, तो हम लोग बर्गर लैब चले गए। वहाँ जाके ऑर्डर शॉर्डर किया, थोड़ा वेट किया, फिर हमारा बर्गर आ गया। तो हम उसका अपग्रेड करने की कोशिश कर रहे हैं। बर्गर अपग्रेड करने के बाद हमने खाया पिया, पेमेंट की और चल पड़े अपनी फ्रेंड के घर। वहाँ जाके तैयार श्यार हुए और फिर बॉनफायर के लिए निकल गए। और ये बेस्ट तरीका टिकट के बगैर एंटर होने का। और फिर अंदर जाके एंजॉय किया, वीडियोस वगैरह बनाई, पिक्चर्स बनाई, जो लड़कियों का मेन काम होता है। और फिर कोल्ड ड्रिंक वगैरह पी, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा थक गए थे। और फिर जाने का टाइम हो गया, तो सबसे मिले शिले और फिर चले गए। और अगर आपको अपनी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दे। थैंक यू।